अपनी दोनों गाड़ी हाइड हो गई है। अभी किसी को पता नहीं चलेगा कि इधर हम है। गेम तुम भाई ये ड्रॉप ड्रॉप किधर है? किस तरफ है? अच्छा, मेरे को भी चाहिए। चलो मैं भी देख के आता हूँ। AW में क्या? नहीं चाहिए। ग्रोजा सुन के ही मेरा पैसा आ गया। वहाँ पे भी ग्रोजा पड़ी थी, हमने जिसको मारा। बहुत हार्ड तू लिटका के झटका के चलती है, कटका के ध्यान मेरा चर्च पे ऊपर चर्च पे चर्च पे देखो कोई है कि नहीं। बहुत हार्ड तू लटका के झटका के चलती है, लटका के ध्यान मेरा। ये देखो इधर एक गाड़ी फटी हुई है। Enemies ahead! ये देखो इधर एक गाड़ी फटी हुई है, 3 सीटर बाइक। बहुत हार्ड, 15 लोग, उनमें से 11 लोग। बहुत हार्ड तू लटका के देख। अपने को स्नाइपर का, मेरे को तो वहां पे से वो भी मिल गया था, स्नाइपर का सप्रेसर। किधर है प्रभाकर? किधर है? अबे मैं बता रहा हूँ, अगर कोई चीज़ दिखे तो शूट मत करना उसे। जिस पे स्नाइपर बहुत वही हार्ड। मारेगा। मेरे पास मेरे पे Enemies किधर है? ahead! किधर है? गाड़ी किधर गाड़ी है? गाड़ी गाड़ी गाड़ी। रुको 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 रुको, आने दो, वो किस साइड आ रहे हैं देखो। आ रहे हैं, आने दो आने दो आने दो आने दो। एक बग्गी इधर आई है। किधर है गाड़ी? किधर है भैया? गाड़ी किधर है? Enemies ahead! वेयर हाउस में भी बंदा है, वेयर हाउस में भी है। एक नॉक। अब वेयर हाउस पे नॉक किया है मैंने। चलो भाई रश करो, वेयर हाउस पे मैंने नॉक किया है। भाई रश करो। रुको, रिलोड करने दो, रिलोड करने दो, रिलोड करने दो, रिलोड। भाई चलो। मैं तो घुस गया और लूट भी लिया उसको। और बंदा कहाँ दूसरा? हाँ लूट लिया, कुछ नहीं था ज्यादा। डीपी वगैरह है। डीपी अरे किधर है? Enemies ahead! एक यार तुम लोग भी यार, मैंने मारे यार, स्किल चोरी कर रहे हो यार तुम तो। ये फ्लेयर चली। अरे यहाँ पे लूटने का गिल्ला चला। अबे फ्लेयर चली, किसने चलाई? भाई यहाँ पे बंदा है, यहाँ पे बंदा है। Enemies ahead! अब अपने घर में वापस चलो भाई, अपने घर में वापस चलो। उन लोगों ने फ्लेयर चलाई है, बट भाई फ्लेयर चलाई है यार, मेरे को लालच आ रहा है। चलो भाई चलो, आ रहे हो ना? यार बहुत अच्छी लूट मिलेगी उनसे हमको, बट यहाँ I got वहाँ पे बंदे भी supplies! हैं। भाई चलो वहाँ पे जल्दी आओ। मैं पहुँच चुका हूँ। हाँ मैंने 2 नीड किए, सीधा मत घुसना। मैं 2 नीड किए। Enemies ahead! जल्दी आ जल्दी आ। दो,
फटी कौन था? फटी ना, हम पे फायर कर रहा था साले। मैं जा रहा हूँ। Enemies ahead. ड्रॉप गिरा है। 1 नंबर मेरे को ड्रॉप पे ले जा, मेरे को ड्रॉप पे ले Enemies जा 1 नंबर। ahead. रुक तो सही, मेरे को तो लेके जा। Enemies ahead. Form up on me. मैं ड्रॉप देख के आता हूँ। अरे यार मेरे को तो लूटने दे, मेरे को होम चाहिए। हाँ मैं कह रहा हूँ। ए, किधर से मारा है? अबे क्या हुआ, क्या था? किधर किस था साइड से बंदा? मारा? अरे आओ जल्दी, कोई रस करो यहाँ आके। भाई अब भागना पड़ेगा, भागना पड़ेगा। 4 नंबर बैठ, 4 नंबर बैठ, 4 नंबर बैठ। जोन में चलो, जोन में चलो, जोन में चलो। मेरे को तो कुछ पता नहीं चल रहा कि बंदे हैं किधर। M249 कौन चला रहा है? देखिए मैंने सुनी आवाज उसकी। दो मिनट। बंदा कहाँ पर है? मालूम पड़ा यार? आई डोंट नो कि बंदा। उसकी बग्गी तो दिखनी चाहिए, बग्गी जहाँ पे होगी वही वहां पे होगा। बग्गी प्रभाकर, बंदा ही प्रभाकर, लालच मत कर प्रभाकर। Enemies ahead. ये बंदा लौटा। मार। बहुत हार्ड प्रभाकर, हाँ बहुत हार्ड प्रभाकर। बंदे के पास क्या कर भाई? ये इसके पास भी प्लेयर गन थी। आयुष, ये करके दिखा, ये करके दिखा, ये करके दिखा, ये करके दिखा। ये करके दिखाओ। ये फिर अब ये करके दिखाओ। ये करके दिखाओ बेटा, ये करके दिखाओ बेटा।
बेटा बेटा